Hi, I'm Amna. I'm from Pakistan. I'm 25 years old. I have done my bachelor's in software engineering and it was completed in 2022. And currently, I'm doing my MS in artificial intelligence. Along my university studies, I have been teaching Urdu to many people, and almost it's been a 5 years that I have experience of Urdu teaching, and I have helped my students in flourishing their Urdu speaking, their reading, and their writing, also in grammar. And and by passing this much time, I have made my own notes and strategies for my students. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमना है और मैं पाकिस्तान से हूँ और मैं एक उर्दू की टीचर हूँ। मुझे उर्दू पढ़ाते हुए तकरीबन 5 साल हो चुके हैं। दौरानिया तालीम मैंने बहुत सारे लोगों को उर्दू पढ़ाई, बच्चों को, बड़ों को और उन लोगों को जिन्हें उर्दू बोलना नहीं आती थी या फिर उर्दू लिखना नहीं आती थी। मैंने उर्दू लिखना भी सिखाई। और जबकि मुझे उर्दू पढ़ाते हुए 5 साल का एक्सपीरियंस हो चुका है, तो मेरे अंदर इतनी सलाहियत थी कि मैंने अपने उर्दू के नोट्स बनाए और स्ट्रेटजीज़ बनाई जिनसे बहुत सारे बच्चों को हेल्प होती है। मैं जानती हूँ कि हर बच्चा एक जैसा नहीं होता पढ़ने में। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो वीक होते हैं और बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जो एक नई चीज़ को बहुत जल्दी पिक करने की एबिलिटी रखते हैं। और जो बच्चे वीक होते हैं उन्हें थोड़ा सा टाइम एंड कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है। वो भी बहुत अच्छा लर्न करते और पढ़ने लग जाते हैं, जिसकी वजह से मैंने अपने नोट्स उन बच्चों के लिए रखे हुए हैं कि जो अपनी पढ़ाई में थोड़ा वीक होते हैं। अगर आप भी अपनी उर्दू को प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं या फिर कन्वर्सेशन करना चाहते हैं, रीडिंग या राइटिंग अच्छी करना चाहते हैं, तो आई वार्मली वेलकम यू। आप भी मेरे साथ अपनी क्लासेस बुक करवाएं, क्लासेस लें और अपनी उर्दू को बेहतर प्रोफेशनल बनाएं। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।